चोर को खांसी और संत को दासी मुसीबत में डाल देती है। प्यार देने से बेटा बिगड़े, भेद देने से नारी, लोभ देने से नौकर बिगड़े, धोखा देने से यारी। गुण मिले तो गुरु बनाओ, चित मिले तो चेला, मन मिले तो मित्र बनाओ, वरना रहो अकेला। जिंदगी को इतना सीरियस लेने की जरूरत नहीं यारों, यहाँ से जिंदा बचकर कोई नहीं जाएगा। जिनके पास सिर्फ सिक्के थे वो मजे से भीगते रहे बारिश में, जिनकी जेब में नोट थे वो छत तलाशते रह गए।